हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। तो देखिए, कैन नॉट लीगलाइज सेम सेक्स मैरिज से सुप्रीम कोर्ट बेंच। तो इन्होंने बोल दिया है सेम सेक्स मैरिज को ये लीगलाइज नहीं कर सकते हैं। सेम सेक्स मैरिज मतलब मेल मैरी करे मेल से, फीमेल मैरी करे फीमेल से, इसको लीगलाइज नहीं करेंगे। अ कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑन ट्यूजडे हेल्ड दैट ओनली द लेजिस्लेचर कैन रिकॉग्नाइज और रेगुलेट सेम सेक्स मैरिज। तो भाई इन्होंने साफ बोल दिया लेजिस्लेचर का काम है ये, हमारा नहीं है। द बेंच रीजन दैट सिंस देर वॉज नो फंडामेंटल और अनक्वालिफाइड राइट टू मैरी द कोर्ट कैन नॉट इंटरवीन। तो अभी इसके ऊपर ऐसा कोई फंडामेंटल और अनक्वालिफाइड राइट टू मैरी नहीं है, इसलिए इंटरवीन कोर्ट नहीं कर सकता। हाउएवर द बेंच फेल्ड टू रीच अ कंसेंसस ऑन प्रोवाइडिंग इवन लॉन्ग अबाइडिंग रिलेशनशिप बिटवीन सेम सेक्स कपल्स द स्टेटस ऑफ द लीगली रिकोगनाइज सिविल यूनियन। This will despite all five judges on the bench unanimously accepting that it was the time to end discrimination against the same-sex couples. Chief Justice of India D.Y. Chandrachud, who became the minority on the bench with Justice Sanjay Kishan Kaul, declared that the queer people had a fundamental right to form a relationship and the state was obligated to recognize and grant legal status to such union. So the same sex could avail themselves to the marital benefits provided by law. Justice S.R. Bhatt and the Hima Kohli, in the opinion backed by the separate one by Justice P.S. Narasimha to form the majority judgment, held that an entitlement to legal recognition of the right to union, aking the marriage or civil union, or conferring legal status upon the parties to relationship can be only through enacted law. तो चीफ जस्टिस जो थे अपने वो देखिए, और उनके साथ एक किशन कौल, ये दो लोग थे इधर में कि भाई हाँ इसको लीगल कर दो। और तीन लोग आप देखिए कौन कौन थे, पी एस नरसिम्हा, एस आर भट्ट एंड हिमा कोहली, ये तीन जस्टिस थे। इन्होंने बोला नहीं, हमारा काम नहीं है ये आप करो लेजिस्लेशन के थ्रू। The bench refused to tinker with the Special Marriage Act. Chief Justice Chandrachud said it was within the legislative domain to read the 1954 Act of the Institutional Limitation. Justice Bhatt found the petitioner plea to read various provisions of the Act in gender-neutral manner for enabling same-sex marriage unsustainable. तो इन्होंने बोला ये तो भाई unsustainable है, ये आपके Justice Bhatt ने बोला है। The majority view held that the court's judgment decriminalized homosexuality in 2018 did not extend to legal recognition of queer union. In his minority opinion, the Chief Justice held that right to form a union was a feature of the fundamental right to choose partner and lead a dignified, meaningful life. Equality cannot be denied to same-sex couples or the basis of sexual orientation, he said. तो यहाँ पर चंद्रचूड़ जी ने साफ बोला है कि ये चीज़ जो है आपका कोई भी हो, उनके पास अपना यूनियन बनाने का राइट है, वो अपना पार्टनर चूज करने का राइट है, डिग्निफाइड और मीनिंगफुल लाइफ जी सकते हैं। ही एम्फसाइज दैट द क्वेयर पर्सन हैव अ राइट टू फॉर्म अबाइडिंग रिलेशनशिप्स। ही हेल्ड दैट द क्वेयरनेस वॉज अ नेचुरल फिनोमिना, नीदर अर्बन नॉर इलाइट, एडिंग दैट कंसेप्शन ऑफ मैरिज वॉज नीदर यूनिवर्सल नॉर स्टैटिक। It is insufficient if person have the ability and the freedom to form a relationship unregulated by the state. For a full enjoyment of such relationships, it is necessary that the state accord recognition to such relationships. Chief Justice Chandrachud said. तो ये पूरे इसके फेवर में थे। Justice Kaul agreed that legal recognition to same-sex relationships was a step forward to marriage equality. He noted. Just a second. He noted legal recognition aids social acceptance, which in return increases queer participation in public space. He said the next step in due course would be to create a regulatory framework or an edifice of governance to give meaningful realization to the right to enter into a union, whether termed as marriage or a union. Both judges urged the center to constitute a high-powered committee to set out a scope for benefits available to such union. The majority of judges on the bench, however, held
different view. Previous judgment of this court have established a queer and LGBTQ plus couple to have the right to union or relationship, be it mental, emotional or sexual, flowing from a right to privacy, right to choice or autonomy. This, however, does not extend to a right to claim entitlement to any legal status for the union or relationship. The squitur of this is that the court cannot enjoin or direct the creation of such regulatory framework resulting in legal status, Justice Bhatt said. ठीक है, अब हम लोग देख लेते हैं एक बार इसमें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हमारे लिए क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट हो जाती है. सबसे पहले देखिए 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने LGBTQ+ ठीक है इसका लॉ किया, पास किया कि भाई ये लोग आपका यूनियन बनाओ, ठीक है, रिलेशनशिप में रहो, ठीक है, चाहे वो आपका मेंटल हो, चाहे वो आपका फिजिकल हो, चाहे वो आपका सेक्सुअल हो. तो ये तो उस समय 2018 में पास हो गया था. अभी बात हो रही है सेम सेक्स मैरिज की, ठीक है, जिसमें आप देखिए मेल मैरी कर रहा है मेल को, फीमेल मैरी कर रही है फीमेल को, ठीक है. अब आप देखिए यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया ये हमारा काम नहीं है, इसके लिए आप जाइए लेजिस्लेचर के पास, ठीक है. अब यहाँ पे बात क्या है, हमारे दो जस्टिस ने बोला यस कि ठीक है लीगलाइज होना चाहिए, तीन ने बोला नो नहीं होना चाहिए. अब देखिए दो में कौन आ जाते हैं हमारे, दो में सबसे पहले एक आ जाते हैं आपके, जस्ट अ सेकेंड, दो में सबसे पहले आ जाते हैं हमारे DY चंद्रचूड़ और एक आ जाते हैं जस्टिस कॉल, ठीक है. तो इन लोगों का ये कहना है कि होना चाहिए. अब इन्होंने क्या दिया है, उसका रीजन क्या दिया है, आप देखिए कि फंडामेंटल राइट है कि आप यूनियन बनाओ, आप पार्टनर को चूज करो. कोई आपको ये क्यों बताएगा कि आपका पार्टनर कौन होना चाहिए, ठीक है, आपका राइट टू मैरी आ जाएगा उसी में, ठीक है, और उसके बाद आप कैसे रहो, डिग्निफाइड लाइफ, डिग्निफाइड लाइफ करो, ठीक है, और मीनिंगफुल लाइफ करो. ये हो गया आपका, इक्वालिटी जो है यहाँ पे मिलनी चाहिए. तो ये तो बिल्कुल सही बात है, ये आर्टिकल 21 की बात हो रही है यहाँ पे. तो मैं भी इसके साथ एग्री हूँ. ये बोला किसने, ये DY चंद्रचूड़ जी ने बोला है, मुझे कोई क्यों बताएगा कि मेरा पार्टनर कौन होना चाहिए, ठीक है, ये इनकी बात है. अब देखिए इट इज़ इनसफिशियंट फॉर पीपल हैव एबिलिटी टू फ्रीडम टू फॉर्म रिलेशनशिप. तो ये आपके साफ DY जस्टिस चंद्रचूड़ जो बोल रहे हैं कि यहाँ पे रिकॉग्निशन ऐसे रिलेशनशिप को मिलेगा तभी वो फुल्ली इंजॉयमेंट कर पाएंगे, नहीं तो छुप छुपा के रहेंगे भाई, वो उनको डिग्निटी ऑफ लाइफ नहीं मिल रही है, वो अच्छे से जैसे एक नॉर्मल कपल रह पा रहा है वो नहीं रह पा रहे हैं, जैसे एक मेल फीमेल शादी करके रह रहे हैं, सोसाइटी एक्सेप्ट कर रही है, सोसाइटी के एक्सेप्ट करने से पहले आप देखिए लॉ एक्सेप्ट कर रहा है. तो वो बोल तो सकते हैं हम लीगली कुछ गलत नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे अगर वैसा हम लोग देखें तो वो चीज़ नहीं हो पाएगा. तो यहाँ पे ये कह रहे हैं कि फुल एन्जॉयमेंट ऑफ सच रिलेशनशिप इज़ नेसेसरी और वो तभी हो पाएगा जब हम लोग उसको लॉ के थ्रू अप्लाई करें, ठीक है. जस्टिस कॉल की बात देखिए क्या है, लीगल रिकॉग्निशन सेम सेक्स वॉज ए स्टेप टूवर्ड्स मैरिज इक्वालिटी. तो इनकी बात हो रही है मैरिज इक्वालिटी में, ठीक है, ये एक चीज़ हो गया, ठीक है, ये इन्होंने भी इनके फेवर में. अब बात आ रही है कि जो दूसरे लोग हैं मेजोरिटी जो व्यू है, मेजोरिटी व्यू उसके अगेंस्ट है, ठीक है. इन्होंने साफ बोला कि हम लोग ने ये चीज़ स्टेब्लिश किया, ठीक है, ये चीज़ आप कर सकते हो, पर राइट टू चूज और ऑटोनॉमी ये सब तो है, पर क्या ये राइट को हम लोग क्लेम करें आपके लीगल स्टेटस में जो ये यूनियन और रिलेशनशिप बनाए, तो ये हमारा काम नहीं है, ये आप लेजिस्लेचर के पास जाओ. अपना पॉइंट ऑफ व्यू कुछ आपको बताना चाहूँ तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू सबसे पहले इसमें ये आ जाता है कि क्या लॉ लाने से सारी चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी, सोसाइटी जो है आपकी वो एक्सेप्ट कर लेगी, मेरे को आप बताओ. तो
तो मेरे हिसाब से लॉ तो लॉ ठीक है, लॉ आप आज लाओ कल लाओ, मेरे को उसमें कोई ज़्यादा इशू नहीं है, पर उससे पहले सोसाइटी में अवेयरनेस लाओ। आप सोसाइटी में अवेयरनेस लाओ ताकि लोग उस चीज़ को एक्सेप्ट करना सीखें, तो जब अवेयरनेस आएगी तो शायद आपको लॉ की ज़रूरत भी ना पड़े, और लॉ उसके बाद आप लाओगे तो वो बहुत कॉन्क्रीट हो जाएगा। ठीक है, अगर आपको किसी को राइट दिलवाना है तो पहले उसके लिए सोसाइटी का एक्सेप्टेंस ज़रूरी है, और सोसाइटी के एक्सेप्टेंस के लिए आपके लिए ज़रूरी हो जाता है सोसाइटी का अवेयरनेस। तो ये तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू था, बाकी आपको जो सही लगे कमेंट बॉक्स में। सो थैंक यू गाइस, प्लीज़ वर्क हार्ड टू अचीव ऑल योर ड्रीम्स। थैंक यू।